नमस्कार, आप देख रहे हैं livecities.in। गर्मी के दिनों में यदि कोई चीज सर्वाधिक सुकून देती है तो वह है जल। लेकिन अपनी शीतलता से लोगों की प्यास बुझाने वाला जल भी गर्मी में बढ़ते तापमान में अपनी ठंडक खो देता है। सभी की चाहत होती है कि गर्मी में उसे फ्रिज का शीतल जल मिले, पर ऐसा करना हर वर्ग के लिए संभव नहीं होता। तब लोगों की जहन में देसी फ्रिज यानी मटका, सुराही की याद आती है। समय से पूर्व दस्तक दे चुकी गर्मी से पटना के लोगों का हाल बेहाल है। गर्मी से बचने के लिए लोग तरह तरह के जुगत में लगे हैं। कोई छतरी लेकर चल रहा है तो पूरे चेहरे को ढककर, लेकिन हर कोई ठंडे पानी की बोतल अपने साथ जरूर लेकर चल रहा है। अब चूंकि हर किसी के लिए फ्रिज खरीदना संभव नहीं है, इसलिए आम आदमी एक बार फिर परंपरागत फ्रिज यानी मटका, सुराही के सहारे गर्मी निकालने के लिए निर्भर रहने को मजबूर है। लोगों की जरूरतों के मद्देनजर राजधानी पटना में जगह जगह मिट्टी की बर्तनों की दुकानें सज गई हैं और खरीदारी का काम भी शुरू हो गया। देसी फ्रिज यानी मटका, जिसे कुम्हार अपने हाथों से बनाता है, आजकल की मॉडर्न जिंदगी में धीरे धीरे इन पारंपरिक चीज़ों की अहमियत कम होती जा रही है। लेकिन जो भी हो, ये मॉडर्न चीज़ें इन देसी चीज़ों की जगह कतई नहीं ले सकती। मटके और सुराही का पानी पीने में जो आनंद आता है वो फ्रिज के ठंडे पानी में कहाँ। मटके का पानी गर्मियों में केवल आनंद ही नहीं देता, इसके अलावा भी इसके कई सारे फायदे हैं जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। आप बस बिना देर किए सुनिए पूरी बात। नेचुरल ठंडक। जैसा कि सब जानते हैं, मटके का पानी कुदरती तरीके से ठंडा होता है, अतः इसका सेवन करने से दिल की बीमारियां नहीं होती। एसिडिटी से बचाओ। एसिडिटी का मुख्य कारण है पाचन ठीक से नहीं होना, लेकिन मटके के पानी में उपस्थित प्राकृतिक मिनरल्स एसिडिटी होने से बचाव करते हैं। कफ नहीं होता। अक्सर ऐसा होता है कि हम गर्मी में बाहर से आकर फ्रिज का ठंडा पानी पी लेते हैं और इस वजह से सर्दी, जुकाम जैसी बीमारियों से घिर जाते हैं। तो अगर सर्दी या कफ से बचना है तो मटके के पानी का इस्तेमाल करें। दमा के मरीज करें सेवन। दमा के मरीजों के लिए मटके के पानी का सेवन फायदे का सौदा साबित हो सकता है, तो क्यों ना आज से ही मटके का पानी पीना शुरू कर दें। लकवे से बचाता है। यदि कोई लकवे से ग्रसित है तो मटके का पानी पीना उसके लिए बेहतर है, और साथ ही मटके का पानी रोजाना तौर पर पीने से आप इससे बच सकते हैं। अब यहाँ आपने मटके के पानी के फायदों के बारे में जाना। अब जाने फ्रिज के पानी के नुकसान क्या क्या होते हैं। वजन बढ़ता है। खाने के तुरंत बाद फ्रिज का ठंडा पानी पीने से पाचन प्रक्रिया धीमी हो जाती है। इसका बुरा असर मेटाबॉलिज्म पर पड़ता है। बॉडी में फैट जमा होने लगता है। इनडाइजेशन। फ्रिज का पानी पीने से रक्त कोशिकाएं सिकुड़ जाती हैं। इससे डाइजेशन की प्रोसेस धीमी हो जाती है और कब्ज, खट्टी डकार, गैस की शिकायत होने की आशंका बढ़ जाती है। दिल की बीमारी। रक्त कोशिकाएं सिकुड़ने की वजह से हार्ट को ब्लड पंप करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। सिर दर्द की परेशानी। इससे बॉडी का तापमान अचानक बदलता है, जिसका बुरा असर हमारे दिमाग पर पड़ता है, अतः इससे हमेशा बना रहने वाला सिरदर्द हो सकता है। लाइव सिटी से रितेश कुमार की रिपोर्ट।